हेलो दोस्तों, आज दुकान पे आते ही कस्टमर आ गए जो कि भैया का माउस पैड ख़राब था। जो कि एचपी का लैपटॉप है। इनका माउस पैड बहुत दिन से ख़राब था, तो माउस कीबोर्ड लेके यूज़ कर रहे थे। माउस लेके आज उनका हम लोग माउस पैड चेंज करने लगते हैं। भैया का देख सकते हैं एचपी का माउस पैड चलने लगता है, हम लोग यूज़ करके देखने लगते हैं चलने लगता है। तभी एक कस्टमर आते हैं जो कि इनका इंजिस ख़राब हो गया था। तभी हम लोग पूरा खोल के देखने लगते हैं तो कोई इनका इंजिस से पूरा थ्रेड जो होता है वो सब टूट गया था। तभी हम लोग थ्रेड का रिपेयर होता है उसको करने लगते हैं, जो कि फेविक्विक और गम मिला के दिया जाता है, जो कि बहुत हार्ड काम होता है। तभी इन भैया को हम लोग देखने लगते हैं। अगर आपको कंप्यूटर लैपटॉप रिलेटेड कुछ भी जानकारी चाहिए तो हमें कमेंट करके ज़रूर पूछें। देख सकते हैं भैया को देख लें, कस्टमर जो है चेक करने लगते हैं अपना लैपटॉप। देख अगर नेक्स्ट व्लॉग मिलते हैं, बाय।